हे दोस्तों, आज जो ग्रैंड विटारा आई है टॉप मॉडल, जिसके अंदर हम लोग टुक्के स्काई GT10 का सबसे प्रीमियम प्लेयर आता है एम्बियंस लाइट इंस्टॉल कर रहे हैं। जो ऑडिसन का ऑल टाइम फेवरेट हमारा C2 इंस्टॉल हो रहा है और को एक्सल इंस्टॉल हो रहा है और ऑल कार डैम्पिंग सीट इंस्टॉल हो रही है। आप भी सोच रहे हो कि कहाँ एसेसरीज करवानी है, तो एक ही स्टॉप लीगाटो कार लाइफस्टाइल। हम लोग ओनली क्वालिटी काम करते हैं, आप विजिट कर सकते हो। काम अच्छा लगाओ तो चैनल को लाइक और शेयर करना मत भूलना। थैंक यू।